we should go for passive, we should, sorry, daylighting, passive solar heating, active solar heating, concentrator, and then photovoltaics. Understood? And you can be able to see, like I said, that in the different kind of job, ne daylight ko jitna jada se jada use karo. If I am saying that passive solar design heats the home in the winter and cools the home in the night, yes or not? I said that आपको क्या करेगा, विंटर में कूल बना देगा, नाइट को थोड़ा सा वार्म बना देगा, कि हीट को ट्रांसफर करता है. अंडरस्टूड? सो आई सेड दैट टेक एडवांटेज ऑफ द सन्स वार्मथ एंड मटेरियल दैट अब्सॉर्ब द वार्मथ ड्यूरिंग द डे रिलीज एंड एट नाइट व्हेन इट इज नीडेड. तो आपकी हाउसेस इतना ज्यादा अच्छे से बना दो कि दैट इट इज ना, आपको नाइट में कैसा फील हो, कूल एंड वार्म फील हो. ड्यूरिंग द विंटर आई एम टॉकिंग अबाउट, वहां पे हमें हम लोग बहुत ज्यादा हीटर एंड ऑल यूज करते हैं. एंड देयर आफ्टर आई एम टॉकिंग अबाउट डे लाइटिंग के लिए तो आपको पता ही है. एक्टिव सोलर हीटिंग इफ आई एम टॉकिंग अबाउट, सो फ्लैट प्लेट सोलर कलेक्टर्स लाइज फ्लैट ब्लॉक्स विद, और इसको ब्लैक कलर से यदि हम लोग कर देंगे तो ब्लैक कलर इज एन मोर एब्जॉर्बर ऑफ हीट. सो आई सेड इनसाइड द बॉक्सेस डार्क कलर्ड मेटल प्लेट्स एब्जॉर्ब हीट, एयर लिक्विड सच एज वाटर फ्लोज थ्रू द ट्यूब्स एंड वार्म द हीट इज स्टोर्ड इन द प्लेट्स. एंड इफ आई एम सेइंग दैट इफ आई एम मेकिंग ऑफ व्हाट इज एन आई सेड दैट कॉपर, then more heat up will be there enter, and then pipes are of what is in a made up of such iron, so more less heat will go. So we will make it, as I said, that more heat up in the situation. So I said that active solar heating. And if I am talking about concentrator, jo bachpan mein aapne ek life mein kiya hoga, you have taken the lens and try to what concentrate all the heat at one point, kiya tha life mein, lens ko leke paper jalaya tha. Some kind of what a scientist we become in the childhood. So, and यहाँ पर भी आप देखोगे that I said that if the lights are coming and it is falling on it, and उसके बाद ये lights इसके ऊपर जा रहा है and concentrate कर रहा है, और यहाँ से गर्म होके I said that hot water is steam के form में and it is running the turbine. Understood? So it is known as a concentrator if we can be able to see. And if I am talking about in the Spain, Seville region mein aisa hai, there is an, I said the large amount of, I said that concentrators is in a large area. Ye pura yahan large area, it is coming on to this and then it is heating up. And the temperature raised up to, I said, the range of 500 to 1500 degrees Celsius. Understood? Then you can so sakte ho ki kitna steam strong hoga. The world largest solar power tower in the Seville, Spain. Solar power tower consists of a large field of sun tracking mirrors and called the heliostats, which focus on the solar energy. I said that which focus on the, so jo jitne bhi mirrors hai usko kya bolenge hum, I said that heliostats. What will you say that? Heliostats. And focus on solar energy on a receiver, and then focus on solar energy on a receiver at top of centrally located tower. टावर के उसमें से व्हाट इज द रिसीवर पे हीट सारी जाएगी वहां पर. एंड द एनॉर्मस अमाउंट ऑफ एनर्जी कमिंग आउट ऑफ द सन रेज कंसंट्रेटेड एट वन पॉइंट एंड द टेम्परेचर रोज अप टू अराउंड 500 डिग्री सेल्सियस टू 1500 डिग्री सेल्सियस. एंड द गेन थर्मल एनर्जी कैन बी यूज फॉर हीटिंग वाटर और सॉल्ट विच सेव द एनर्जी फॉर द लैटर यूजेस. सॉल्ट में और वाटर, वाटर से हम टर्बाइन एंड एनर्जी अदर प्रोड्यूस कर सकते हैं. और हीटेड वाटर गेट्स स्टीम विच इज यूज टू मूव द टर्बाइन जनरेटर. And this way, thermal energy is converted into electricity. Getting my point? So there is a need of some concentrator. So concentrator are doing like this. Yes. So this is one of the world largest. And ये देखकर और भी आपको समझ में आ जाएगा कैसे heat up यहाँ पर. And then this picture, if I am talking about, then it is the power. And then यहीं पर electricity is also producing. Okay? Same way. So the concentrators are all around and the energy is being produced. So केवल हमारा cost किसमें जा रहा है? It is a safe energy. It is a non-conventional source of energy. It is a concentrator. So आप examiner को कुछ अलग से कुछ लिख के दिखाओगे. And we are living in the which country? I said that हमारे पास so many barren lands are there. Understood? In those barren lands, then we should utilize the concentrator and then try to produce this kind of safe energy, solar energy. And then another also very easier way is there. So samajh mein aa gaya, concentrator kya karta hai? Concentrator concentrate all the heat energy from the heliostat on the, I said that, top of the tower,
at the receiver and water get heated, and this heated water, I said that help in producing electricity through the turbine. Understood? So likh lenge concentrator ke bare mein. In the concentrator, different kinds of mirrors are utilized. Different kinds of mirrors are utilized to concentrate solar energy at the receiver and heated water at the receiver. Heated water at the receiver in the form of steam energy produces electricity through turbine. One of the largest concentrators in the world is in Spain. Is in Spain. So we have seen this one energy, it is killing. So और यहाँ पर दिख रहा है ये जो हमने एक वहां पर हमने कह देखा ये different types में और आपको दिख रहा है वही चीज उसका बड़ा सा यहाँ पर पानी गर्म हो गया एंड देन इट कैन बी एबल टू पैराबोलिक पाथ मीन्स आप जितना ज़्यादा आप उसका सेंट्रिसिटी बढ़ाते जाएंगे उतनी ज़्यादा फोकस नियर बाई होगा नहीं तो दूर होता जाएगा अंडरस्टूड सो इफ आई टॉक अबाउट समझ में आ गया दिस इज द वन वे यू कैन बी एबल टू वी कैन बी एबल टू डू लाइक दिस और ये अपने घर के छत पर रख लें तो पानी स्टील के फॉर्म में हमारे घर में आएगा आएगा समझ में आ रहा है केवल छत पे केवल इतना बना लेना हमें जाकर केवल करना क्या होगा हमें डिस्कस करनी होगी पाइप्स लेना होगा और ये पाइप्स जो यदि हमें कोई ना पाइप मिले हमारी नॉलेज होना चाहिए इंडियंस आर वेरी गुड एट व्हाट जुगाड़ है ना सो हमने ग्लास बना दिया हमने अपने तरफ से ग्लास ले लिया क्यों मैं बाहर से बोलूंगी मुझे ऐसा ग्लास चाहिए जस्ट टेक द ग्लास एंड एस्टैब्लिश इट और ऊपर में तो हम लोग हमारा कंसंट्रेटर दिखाना चाहिए कि पानी हीट यहाँ पे जा रहा है और उससे हीट को ज्यादा से ज्यादा हम लोग यहाँ पर लोकेट कराए क्यों बचपन में खेला नहीं है सो इफ आई सेड दैट कुछ ग्लासेस परचेज कर लिए तो रियली में I said that you never, मैं हर हमेशा पढ़ाता हूँ और मैं सोचता हूँ कि this time I'll do at my home, लेकिन मैं हमेशा बोल जाता हूँ always I used to forget. So I said that and that pipe should be, I said that copper and water should be there, it is should be connected with that one special pipe you have to, आपको जहाँ पे नहाने के लिए करना होगा concentrator लगा वो रहेगा और तुरंत वो वाले टैप ऑन करें पानी नहाइए no need to, आप केवल आपको पता है ना दो टू यूनिट्स समझते हैं पूरे आप कितनी इलेक्ट्रिसिटी यूज करते हैं कितनी इलेक्ट्रिसिटी आप यूज करते हैं एक दिन में हार्डली वन यूनिट आपका यूज होगा एक हाउस में 1.5 इस फ्रीज व्रीज चलते हुए लेकिन आप केवल बाई वन आवर चलाओगे आप वो अपना वाटर हीटर टू यूनिट्स दे विल कंज्यूम और उसकी वजह से फॉसिल फ्यूल से आ रहा है तो इट इज इन अ कंजर्वेशन प्लान एंड देन यू कैन बी एबल टू डू तो घर पे ही अपना एक पाइप बेड लगाओ और पाइप पे 15-20 एक दिमाग लगाओ एक अपना पहले लगाओ कि आप अपना मिरर लेकर आओ कहाँ पे कौन सा एक मिरर की दुकान पे जाओ कौन कौन सा आप उनके पास भी होता है कर्वेचर वाले भी मिरर्स होते हैं लेकर आओ कहाँ पे हीटिंग जा रही है थोड़ा सा एक बार एक्सपेरिमेंट करो एंड देन पाइप्स को देन यू कैन बी कंसंट्रेटर गेटिंग माई पॉइंट और देन हीटिंग के लिए आप कर सकते हो इलेक्ट्रिसिटी थोड़ी ना प्रोड्यूस करने के लिए मैंने बोला आपको यू कैन डू व्हाट इज सबसे ज्यादा ठंड में क्या चाहिए आपको गर्म पानी रेस्ट आउटसाइड हीट को आने दो आप
घर के हाउसेस को आप लोगों के पास क्या है ना, घर होना चाहिए। घर में कैसे आपको बेस्ट सनलाइट एनर्जी एंड देन हम लोग मॉर्निंग हीट ऐसा भी होना कि सन रेस चढ़े तो उसके बाद वो मॉर्निंग हीट जो है वो ज्यादा जरूरी है। मॉर्निंग हीट एज आई हैव टॉक्ड यू अर्लियर फॉर विटामिन डी एंड रेस्ट सेटिंग को आप किसी और चीज में। सो इफ आई एम टॉकिंग अबाउट कि कंसंट्रेटेड इज देयर देन इट कैन बी हेल्पफुल फॉर यू एंड नेक्स्ट वन आई सेड दैट इट इज इन अ पैनल सोलर पैनल एंड दैट आई सेड दैट फोटोवोल्टाइक सेल्स एंड देन आई सेड दैट एन टाइप एंड देन यू नो दैट पी टाइप सेमी कंडक्टर्स आर देयर एंड देन दे विल रिसीव्स एंड देन इलेक्ट्रॉन गेट इफेक्टिव एंड देन इट इज रिलीज फ्रॉम द पी टाइप गोज टू द एन टाइप एंड देन देयर इज अ स्टार्ट प्रोड्यूसिंग। तो छोटे छोटे इसमें इफ यू विल सी दैट देयर विल बी ना इसके बीच में थाउजेंड्स ऑफ बहुत सारे इसमें मतलब छोटे छोटे डॉट्स होते हैं सेमी कंडक्टर्स आर देयर और वहां से इलेक्ट्रॉन मूव करने लग जाता है एंड देन we can be able to see just I have given that then it is in a p type and then it started coming over there and it start producing electricity but just move kare lega electron to uske just opposite of electron current will also produce so ab chote chote se I said that aur ye solar energy jaise matlab aap dekh sakte ho ki these are the different kind of ye chota sa cell hai aur usse ek module bana us module se ek pura arrangement bana। सो आपको ये परचेज करना पड़ता है एंड देन यू कैन बी एबल टू प्रोड्यूस। आई सेड दैट जितना से ज्यादा रहेगा दैट मच इलेक्ट्रिसिटी विल, जितनी ज्यादा इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट होगी दैट मच इलेक्ट्रिसिटी विल बी देयर। यस सर ना। सो जितना ज्यादा पैनल होगा और वो उतना ही कॉस्टली होते चला जाता है, यू नो दैट। सो ये सेल है, दिस इज इन व्हाट आई सेड दैट दिस इज इन अ सेल और इस सेल से क्या बना मॉड्यूल and then it is an array that is in a complete ek cell se aur sare connected honge one point it is in a one time cost and you know that Rajasthan everywhere aur isi ki maine baat kari ki international solar alliance and all aur hum log baat kar rahe hain annex one country annex two country they are trying to make it what cheaper to hum log daily ghar mein apna 1 kilowatt ka lagane ke liye lagbhag mere anusar se it will be like 5 lakh rupees and something or 4 lakh ke aas pass to kon lagane jayega बोलेगा रहने दो यार। लेकिन वेन इट इज अवेलेबल एट 70,000-80,000 एंड देन आप बोलोगे चलो यार सालों का काम हो गया एंड देन आपने लगा दिया और यू हैव टेकन इट ऑन लोन गवर्नमेंट इज प्रोवाइडिंग देन ऑल हो गया आपका काम। तो सडनली जैसे आज के डेट में लोन पे बहुत सारी चीज मिला एनुअल सोलर पैनल एट लोन। सो हाँ जस्ट मैं बोल रहा हूँ 2 से 3 साल देखना एंड देन देर इज इन फॉर्मेशन ऑफ आई सेड दैट इन्वर्टर फॉर सोलर पैनल। जो आगे के लिए जो सोच रहे सोलार पैनल के लिए बनाने लग गए हैं कि सोलार पैनल आने वाला है इफ द गवर्नमेंट हैज प्रॉमिस टू प्रोड्यूस 1 लाख मेगावाट डू यू थिंक दैट हाउ मच इट इज। आज के डेट में हम लोग प्रोड्यूस कर रहे हैं टोटल एनर्जी अराउंड 3 लाख समथिंग, क्लियर। तो उसमें से हम लोग सोलार पैनल को ही लेकर आ रहे हैं जो कि आज के डेट में हमारा सोलार पैनल ओनली आई टॉक्ड अबाउट 9,000, क्लियर। एवरी डे सोलार पैनल का इंक्रीज हो रहा है। अभी हमने जब मैं पढ़ाता था पहले तो 7500 बोलता था, अब धीरे धीरे ये क्या होते जा रहा है फास्ट रेट पे बढ़ता जा रहा है और ये 9000 शायद मैं कम डाटा बताया हूँ, इट इज मोर देन दैट एंड इट इज नॉट नेसेसरी दैट व्हाट द डाटा बिकॉज मुझे 2022 तक हाउ मच वी हैव टू प्रोड्यूस 1 लाख। अब जब आपने प्रोड्यूस कर दिया सपोज इफ यू हैव प्रोड्यूस्ड तो और इट विल बी प्रोड्यूस लाइक आई सेड दैट ये डीसी में कन्वर्ट होता है। किस में कन्वर्ट होता है डायरेक्ट करंट मीन्स इट विल बी देयर डीसी। हेलो ये नहीं रहेगा जैसे हम लोग होता है ना अल्टरनेटिंग करंट जैसे पकड़ते हैं ना तो क्या होता है और डीसी होता है तो पकड़ लिया तो एंड अल्टरनेटिंग करंट आपको छोड़ता है ये झटके बनवाता है आपसे। सो तो इन्वर्टर का काम क्या है तो कन्वर्टिंग जो बैटरी बनाता है बैटरी से हम लोग किस में कन्वर्ट करते हैं डीसी टू एसी। बैटरी हमारा डीसी में दे रहा है उसको कन्वर्ट इन्वर्टर से हम लोग कन्वर्ट करेंगे एसी से अल्टरनेटिव करंट एंड वो हमारे घर में फिर सप्लाई करने लग जाता है। अंडरस्टूड। सो दिस इज द वे दैट और हम लोगों ने जितना प्रोड्यूस करना है तो इट इज प्रोड्यूसिंग द सोलार पैनल इज प्रोड्यूसिंग इन विच फॉर्म डीसी डायरेक्ट करंट इट इज कमिंग इट इज नॉट लाइक दिस नाउ थ्रू द इन्वर्टर विल कन्वर्ट इन टू वॉट। अब हमारे घर में हमने इसको प्रिजर्व कर लिया, हमने क्या कर लिया जितना हमने